हेलो गाइस, जैसे कि ये स्कोडा की सुपर हमारे पास में गियर के ब्रेक के काम के लिए आई थी, तो फाइनली हमारा ये डिश फेसिंग करके आ चुका है। ब्रेक पैड भी हमने मंगा चुके हैं, अभी ब्रेक पैड आया हमारा, आप देख सकते हो। डिश भी फिनिशिंग करके आ चुकी है। और ये इसका जो है ये जूना ब्रेक पैड है, जूने ब्रेक पैड की आप देख सकते हो कैसी ख़राब हो चुका है। हमको इसको कंप्लीट करना है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।